इस प्रोग्राम का आगाज तिलावते कुरानी मजीद से। ताहा जैदी, आप कुरान की तिलावत कीजिए। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد। صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد। محمد حسن زیدی اب سورۃ الحمد کی تلاوت کریں گے جی। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु वइय्याका नस्तईन हदिस सातम मुस्तकीम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل علي حسن زيدي آپ رباعی پڑھیے۔ بسم الله الرحمن الرحيم صلوات نہ محبت نہ مودت نہ ولا مانگی ہے نہ فضائل نہ فضیلت نہ ثنا مانگی ہے نہ کبھی نصرت اسلام کی دولت مانگی نہ یہ تلوار چلانے کی ادا مانگی ہے نہ یہ ذرہ نہ قرہ نہ خیبر پہ علم نہ یہ آنکھوں کی مصیبت نہ شفا مانگی ہے نہ کبھی نفس ہی مانگا نہ کبھی ہجرت جا نہ یہ بستر نہ یہ خالق کی رضا مانگی ہے نہ یہ والشمس کا چہرہ نہ یہ واللیل کی ظلم نہ ید اللہ نہ آواز خدا مانگی ہے نہ سلیمان کی حکومت نہ وہ قوت مانگی نہ انگوٹھی نہ یہ دہلیز عطا مانگی ہے نہ کبھی حضرت داؤد کا لہجہ مانگا نہ کبھی غیب پر دیتی ثنا مانگی ہے تو عمر بھر جس نے نہ مانگو ہو خدا سے کچھ بھی اس نے عباس کے آنے کی دعا مانگی ہے صلوات اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد وجل فرجہ۔ اب میں گزارش کروں گی طٰہٰ زیدی آپ آئیں اور جناب حضرت قاسم سلام اللہ علیہ ان کے کردار کے بارے میں اور ان کی شخصیت اور پرسنالٹی کے بارے میں بتائیں۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل فرج۔ تھینک یو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مائی نیم از طٰہٰ اینڈ آئی ول پریزنٹ مائی اسپیچ on Hazrat Qasim alayhi salam. Bismillah. The 7th of Muharram is a very tragic day in the event of Karbala. On this day, water stopped from reaching Hussein's camp, Imam Hussein's camp. It was very hot in Karbala. The children became very thirsty. The cry of Al-Atash, Al-Atash, Al-Atash became more frequent. Tonight is the night of Shah Qasim, the 13-year-old son of Imam Hassan alayhi salam and Umme Farwa salamullahi alayha. Ashura came to the land of Karbala. Ali Akbar gave the Fajr Azan. Everyone prayed the Fajr Salat. One by one,
Hussein's companions went to the battlefield and gave their life for Islam. By Zuhr time, Imam Hussein was left with only his family, Onu Muhammad, Qasim, Ali Akbar, and Abbas. Onu Muhammad were keen to help their uncle save Islam. They went to the battlefield and never returned. Qasim took permission from his mother, Farwa, to fight. Then he went to the uncle, Hussein, to ask for his permission to fight. How can Hussein give permission to his brother's son to die? How can he allow a young child to die? Qasim, you are young. Qasim, you're my brother's son. I have promised my brother to look after you. My dear Qasim, you are the image of my brother. You remind me of Hassan. No, Qasim, no. I cannot allow you to die. Qasim was very disappointed. He went to his mother for help. His mother reminded him of the taweez his father had tied to his arm. Qasim opened the taweez and placed inside found a letter for Imam Hussein, alayhi salam. Qasim was pleased to see the letter. He took the letter to his uncle, Imam Hussein, alayhi salam. Imam Hussein, alayhi salam, read the letter from his brother, Imam Hussein, alayhi salam. Brother Hussein, a day will come when Islam will need to be saved by sacrifice. Hussein, I will not be alive on that day. However, my son, Qasim, will be there. It is my wish that Qasim should represent me on that day. My dearest Qasim, how can I stop you now? Go, Qasim, go. He took Qasim to Bibi Zainab. Salam alayha. Zainab, bring me Hassan's arba and his turban. Hussein dressed Qasim with Hassan's arba and turban. Zainab, look at Qasim. Doesn't he look handsome? He just looks like our brother Hassan. Tears flowed down from Imam Hussein's and Bibi Zainab's eyes as they remembered their brother. Hussein then dressed Qasim with the battlefield uniform and gave him the weapons. A young child with adult weapons. Qasim was so young that his sword touched the ground as he walked. He could not mount his horse on his own. Abbas, his uncle, helped him mount the horse. The young fighter, Qasim, rode to the battlefield. A rider whose feet did not reach the foot straps on the horse, but he was keen to save Islam. He was the young son of Hassan, the grandson of Ali. He was trained by Abbas. Qasim fought gallantly. He fought a battle history will never forget. Enemies could not overpower him. One of Yazid's cowardly soldiers came from behind and hit Qasim on the head with a sword. Qasim was covered in blood. The young Qasim, thirsty for 3 days, could not take it anymore. He fell from his horse. As he fell, he cried out, "Oh, uncle, come quickly. Help me, uncle." Hussein, alayhi salam, and Hazrat Abbas rushed to the battlefield. Dreadful events took place. The enemies of Islam thought Hussein and Abbas were coming to attack them. They got scared. There was confusion. Horses ran from one side to the other, from here to there, from there to here. Horses ran over Qasim, who was lying wounded on the ground. He got trampled on. Hussein and Abbas were searching for Qasim. "My darling Qasim, where are you? Qasim, speak to your uncle. Qasim, Qasim, where are you, my son?" Qasim could not reply. Qasim had stopped breathing. But the enemies withdrawed. What did Imam Hussein see? Qasim was not in one piece. The horses had trodden on him and torn him to pieces. Imagine Imam Hussein's feelings. His brother, Hassan's son, lying trampled into pieces. Allahu Akbar, Allahu Akbar. What shall Imam Hussein do now?
Qasim torn into pieces, his arms and legs scattered on the sand of Karbala. Hussein took off his abaya and spread it on the ground. He gathered the pieces of Qasim's body and placed them on his abaya. When Hussein reached the camp, he cried out, "Zainab, help me, Zainab. My heart is broken. I have no strength left to carry Qasim's body to the tent. Zainab, ask Amma Fizza to help you take Qasim to the tent." The ladies cried and did matam for Qasim. "Ya Qasima, Ya Qasima, Ya Qasima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We are from Allah and to Him we will return." Salawat. Jazakallah. May Allah bless you with His grace. Taha, very nice. Hamza, aap aaye aur hadith bayan kare. Assalamu alaikum. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وسیدنا ونبینا وشفیعنا ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ محمد پچھل فرج. کربلا پر بے شک ہمیں رونا چاہیے, करबला पर बेशक हमें रोना चाहिए, बीबियों को पुरसा देना चाहिए, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि करबला के वाक्यों से हमें सिर्फ यही करना है? नहीं, करबला के वाक्यों से हमें लेसन लेने हैं और आगे तक फैलानी है. यही नहीं, बीबी जैनब ने जो सबसे पहले मदरसे रखी थी, वो उनका ये मतलब तो था कि वो बीबियों को पुरसा मिले और फिर वो करबला के वाक्यों पर रोया जाए, लेकिन उसके साथ एक ये भी रीजन था कि ताकि लोग करबला के वाक्यों से लेसन सीख पाएं, समझ पाएं और करबला के वाक्यों से बाद से लेके कयामत तक उन लेसन को फैला पाएं. इसी टॉपिक को देख के मैंने अपनी हदीस रखी है, करबला के 6 लेसन लर्निंग. जो हमारा सबसे पहला लेसन है वो है स्टैंड अगेंस्ट ईविल, यानी बुराई के खिलाफ खड़े होना है. जब यजीद ने इस्लाम का रुख बदलना शुरू कर दिया था, इस्लाम को पूरा अपनी तरफ से मैनिपुलेट करना शुरू कर दिया था, तो इमाम हुसैन चाहते तो खामोश होके बैठ जाते, कुछ ना करते, लेकिन इमाम ने ब्रेवरी करेज दिखाया और वो यजीद के खिलाफ खड़े हुए. क्योंकि अगर वो उस टाइम चुप खामोश होके बैठ जाते तो इस्लाम का पूरा रुख बदल जाता और जो हमारा अब का इस्लाम है वो पूरा बदल जाता. तो इससे हमें ये सीख मिलती है कि चाहे वो कोई हमारा रिश्तेदार हो, कोई फैमिली मेंबर हो, या फिर कोई हम जिसे नहीं जानते हो वो भी हो, हमें हमेशा ईविल यानी बुराई के खिलाफ खड़े होना चाहिए. सलवात. सेकंड, पेशेंस यानी सब्र. हम सब जानते हैं कि हजरत अब्बास कितने बड़े शुजा, कितने बड़े स्ट्रॉन्ग वॉरियर थे. वो चाहते या उन्हें इजाजत मिल जाती इमाम हुसैन की जंग में लड़ने की, तो पूरा करबला का रूह ही बदल जाता, लेकिन उन्होंने इमाम हुसैन के ऑर्डर्स फॉलो किए और जंग नहीं लड़ी. उन्होंने अपने भतीजे को, अपने भाइयों को शहीद होते हुए देखा, उन्होंने अपनी दिल से प्यारी सकीना को प्यासा देखा, लेकिन तब भी उन्होंने इमाम का ऑर्डर फॉलो किया, सब्र किया. इससे हमें ये पता चलता है कि हमें हर वक्त सब्र रखना चाहिए अपने अंदर, और हजरत अब्बास ने जो सब्र दिखाया उसे याद रखना चाहिए. सलवात. थर्ड लेसन है काइंडनेस यानी रहमदिली. हम सब जानते हैं कि पहले हजरत हुर यजीद की फौज में थे और वही थे जिनकी वजह से इमाम हुसैन को करबला ले जाया गया. इमाम हुसैन जो इतने बड़े आलिम थे कि वो फ्यूचर भी जानते थे, ये जानते हुए भी कि हजरत हुर की वजह से उनकी पूरी फैमिली प्यासी रहेगी, उनकी पूरी फैमिली प्यासी शहीद होगी, उन्होंने ये जानते हुए भी जब हजरत हुर और उनके काफिले को प्यास लगी, इमाम हुसैन ने हजरत हुर और उनके काफिले को पानी तो पिलाया,
साथ में ही उनके घोड़ों को भी पानी पिलाया। इससे हमें ये पता चलता है कि जो काइंडनेस है, जो ट्रू काइंडनेस है, वो सिर्फ देने में ही मिलती है। ट्रू काइंडनेस में हम कुछ लेने में, कि हमें उसके बदले कुछ मिले, वो हमें एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। सलवार लॉयल्टी यानी वफादारी। हमें इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल आशूर की रात में मिलता है। इमाम हुसैन ने जब अपने सब साथियों को बुलाया और उन्हें बताया कि कल शहादत का दिन होगा, उन्होंने बोला तो अभी भी कोई मुझे ऐसे जाना चाहता है, कोई यहाँ से जाना चाहता है तो अभी वो चला जाए, लेकिन कोई भी नहीं हिला। तो उन्होंने फिर शमा बुझाते हुए बोला कि अगर आप में से किसी को शर्म आ रही है कि हम इमाम को ऐसे छोड़ देंगे, तो अब मैंने शमा बुझा दी है और आप लोग चले जाइए। थोड़ी देर के बाद जब इमाम ने शमा को दोबारा जलाया तो देखा कि कोई एक इंच भी नहीं हिलाता। इससे हमें ये पता चलता है कि इमाम के साथ ही इमाम से बहुत लॉयल थे। और ये हमें देखते हुए ये सीख भी मिलनी चाहिए कि जितना इमाम के साथ ही इमाम हुसैन के साथ लॉयल थे, उतना ही हमें इस्लाम के साथ भी लॉयल होना चाहिए। सलवार फिफ्थ, इक्वालिटी यानी बराबरी। अब इक्वालिटी बराबरी का जो हमें एग्जाम्पल मिलता है वो सिर्फ करबला के वाक्य से ही नहीं, जो इमाम जो रसूलुल्लाह थे उनके टाइम में भी जब मस्जिद बनी थी तो उन्होंने भी हजरत बिलाल को बुलाया था कि वो सबसे पहले आके अजान थे, जो कि एक हबशी थे। ये इक्वालिटी दिखाती है। लेकिन अगर मैं अपने टॉपिक पे आऊं करबला पे, तो हमें इक्वालिटी का ये मिलता है कि चाहे जब आशूर का दिन आया कि इमाम के साथी हों, इमाम के गुलाम हों या फिर इमाम के भतीजे हों, सबने जब जब भी मदद को बुलाया इमाम हुसैन को, इमाम हुसैन ने बराबरी से लबैक बोला और सबके साथ इक्वालिटी बराबरी करी। इससे हमें ये सीख मिलती है कि हमें चाहे कोई भी टाइम हो, हमें सबसे इक्वालिटी यानी बराबरी करनी चाहिए। सलवार اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل فرج forgiveness یعنی معاف کر دینا۔ حضرت حر جب شب عاشور میں انہیں ریلائز ہوا کہ انہوں نے کتنی بڑی غلطی کر دی ہے، تو وہ امام حسین کے پاس معافی مانگنے گئے۔ امام حسین یہ جانتے ہوئے بھی کہ یہ سب حضرت حر کی وجہ سے ہو رہا ہے، کیونکہ وہ کربلا میں لائے تھے اور وہاں पानी भी रुकवाया था، ये जानते हुए भी इमाम हुसैन ने कुछ नहीं बोला और फौरन हजरत हुर को माफ कर दिया और उन्हें गले लगा दिया। इससे हमें ये पता चलता है कि हमें अल्लाह से कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो माफ कर देने वालों को सबसे ज्यादा पसंद करता है। सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद व जिल फरज। साहब से पहले मैं अपने टॉपिक्स अपने लेसंस पे दोबारा जाना चाहूंगा। सबसे पहला स्टैंड अगेंस्ट ईविल, दूसरा पेशेंस यानी सब्र, थर्ड काइंडनेस रहम दिली, फोर्थ लॉयल्टी वफादारी, फिफ्थ इक्वालिटी बराबरी और सिक्स्थ फॉरगिवनेस यानी माफ कर देना। बस अज़ादारा ने हुसैन, मैंने ख़त्म किया अपने फजाइल को, आइए पुरसा दें वक्त के इमाम को, जनाब फातिमा को, इमाम हसन को, रसूल खुदा को। आज मुहर्रम की छठी तारीख है, मेरा दिल चाहता है थोड़े से मसायब हजरत कासिम के पढूं। हाँ अज़ादारा ने हुसैन, जब हुसैन के अस्हाब व अंसार शहीद हो गए, तब आयजा की बारी आई, फरजंद जनाब आकिल अपने हक अदा कर चुके, जनाब जैनब को दोनों नौनिहाल की लाशें मक्तल में आ चुकी, अब जनाब कासिम के आगे बढ़े और चचा की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज की, ए चचा जान, क्या मेरा नाम भी
महजर शहादत में हैं, इमाम हुसैन ने जनाब कासिम से पूछा, ए बेटा तुम्हारे नजदीक मौत कैसी है? जनाब कासिम ने अर्ज किया, चचा मेरे नजदीक मौत शहादत से शहद से भी शीरी है। फिर हुसैन ने जवाब दिया, हाँ कासिम तुम भी शहीद होगे और तुम्हारा छोटा भाई अली असगर को जामे शहादत होगी। तुम्हें ये सुनना था कि जनाबे कासिम ने बेचैन हो गए और अर्ज किया, चचा जान क्या अश्किया खेमे में घुसाएंगे? इमाम हुसैन ने फरमाया, नहीं मैं खुद असगर को पानी पिलाने जाऊंगा और अली असगर मेरे हाथों पर एक शक की तीरे जुल्म से शहीद होगा। जनाबे कासिम ने मैदान में जाने की इजाजत मांगी। इमाम हुसैन ने जोशे मोहब्बत में दोनों बाहें कासिम के गर्दन में डाली और जनाबे कासिम से चचा के सीने से लिपटकर इस कदर रोए कि दोनों बेहोश हो गए। हुसैन किसी सूरत से कासिम की इजाजत ना देते थे और जाकर एक गोशे में बैठ गए। इतने में कासिम को याद आया कि वक्त आखिर बाबा ने एक तावीज बाजू पर बांधा था और फरमाया था कि जब तुम पर कोई सख्त वक्त आए पड़े तो इसका खोलना और इस पर अमल करना। जनाबे कासिम ने सोचा कि अब ज्यादा सख्त वक्त क्या हो सकता है, जिंदगी में कोई आ ही नहीं सकता। तावीज खोल कर पढ़ा, उसमें लिखा था, ए बेटा जिस वक्त करबला में हुसैन पर वक्त पड़े तो मेरी तरफ से अपनी जान चचा पर कुर्बान कर देना। कासिम ये पढ़ते हैं कि पढ़ते ही शाद हो गए और दौड़े हुए चचा की खिदमत में हाजिर हो गए। अपने बाबा की वसीयत नामा पेश किया। इमाम हुसैन ने भाई की तहरीर को आंखों से लगाया और पढ़ा। अब हुसैन मजबूर हो गए। कासिम ने अर्ज की, चचा अब देर न कीजिए, जल्द इजाजत दे दिए। हुसैन ने कासिम को इजाजत दी, खुद अपने हाथों से घोड़े पर बिठाया और कासिम का गिरेबान चाप कर दिया। मैं पूछूंगा मौला, ये आपने क्या किया? अभी तक आपने किसी का भी गिरेबान चाप नहीं किया था। तो इमाम हुसैन जवाब देंगे, तू नहीं जानता कि गिरेबान चाक करने का मतलब होता है कि यतीमी का निशान होता है। मैंने इस वास्ते से गिरेबान चाक कर दिया कि शायद यतीम समझकर इस बच्चे पर रहम खा जाएं। जनाबे कासिम मैदान में आए, रजस पढ़ना शुरू किया, जिसका मतलब यह था कि अगर तुम नहीं जानते तो जान लो कि हुसैन मुजतबा को का बेटा हूँ, हसन मुश्तबा का बेटा हूँ, अली मुर्तुजा का पोता हूँ। यह कहकर जनाबे कासिम ने हमला किया और 35 दुश्मनों को वासिले जहन्नुम किया। इसके बाद उम्र साद से मुखातिब हुए और फरमाया, क्या तुम्हारे जानवर तक पानी पिए और हुसैन के बच्चे प्यासे रहें? इतने में फौजों ने जनाबे कासिम का चारों तरफ से घेर लिया और वार पर वार करना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि जनाबे कासिम से घोड़ों पर संभलना मुश्किल हो गया। घोड़ों से जमीन पर तशरीफ लाए और आवाज दी, ए चाचा खबर लीजिए, हजरत इमाम हुसैन फौजों पर झपटे और चाहते कि कातिल कासिम को कत्ल कर दें। अश्किया उसको बचाने की कोशिश में इसमें इधर उधर फौज उधर इधर होने लगी। बीच में लाशें कासिम पामाल हो गया। अब हुसैन कासिम की लाश पर पहुंचे और कासिम की लाश को सीने से लगाकर खेमे की तरफ लेकर चले तो कासिम के पैर जमीन पर खत देते जाते थे। आप समझे, जब हुसैन ने घोड़े पर बिठाया था तो कासिम के पैर रकाबों तक नहीं पहुंच पा रहे थे। हाँ अजादारों, लाश कासिम पामाल हो गया। लाश आई तो बीबियों ने हल्का कर लिया और हाय कासिम कहकर रोने लगी। बहुत अच्छा पढ़ा आपने और आपके फजाइल भी बहुत अच्छे थे और मसाइब भी, और
अब अली और मोहम्मद दोनों भाइयों से मैं नौहे की गुजारिश करूंगी कि वो आए और इमाम की बारगाह में, हजरत कासिम की बारगाह में अपना नौहा पेश करें। थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, सुकून पाया नहीं पल भर जरा सज्जाद से पूछो, दिलाशे में कफन रन में कफन भी ना मिला बन में, दिलाशे में कफन रन में कफन भी ना मिला बन में, हर एक तन से जुदा था सर जरा सज्जाद से पूछो, थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, कफन भी ले नहीं पाई बहुत मजबूर थी भाई, कफन भी दे नहीं पाई बहुत मजबूर थी भाई, कि मेरी छिन गई चादर जरा सज्जाद से पूछो, थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, लगाया तुमने पहरा कोई रोने नहीं देता, लगाया तुमने पहरा कोई रोने नहीं देता, सितम क्या क्या हुआ हम पर जरा सज्जाद से पूछो, थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, कोई मुन्नीस कयामत का ही मंजर है, सिना पर भाई का सर है, कयामत का ही मंजर है, सिना पर भाई का सर है, कोई मुन्नीस ना पियावर जरा सज्जाद से पूछो, थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, थके सा शाम का मंजर जरा सज्जाद से पूछो, या हुसैन या हुसैन मिनहाल आप नौहा पढ़ें। हुसैन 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 करबला जो की से भरा घर सुभरा, करबला लू चुकी हम से भरा घर सुभरा, अब ना कासिम है ना अब्बास ना अकबर सुभरा, हाँ खबर ये तेरा नाम मजो पहुँच बेटी, चैन आँखों से लगा कर उसे चूमा बेटी, रोके फरमा ने लगे मर गया अकबर सुभरा, करबला लूट चुकी हम से भरा घर सुभरा, कब्रे असगर पे गए खत को सुनाने लिए, तुमको लिखती है बहन झूला झूलाने के लिए, ना मिला शेर को
जवाबे अलिया से सुभरा करबला लूट चुकी हम से भरा घर सुभरा शाने से कटा कर लबे दरिया सोया प्यास को जीत बना कर लबे दरिया सोया वक्त ने छीन लिया हम से भरा घर सुभरा करबला लूट चुकी हम से भरा घर सुभरा छिन गई हज के हंगा मेरे दाए सेना कोई सुन दिल सदा बड़ा पुर पथबो दंजर सुभरा करबला लू चुकी हम से भरा घर सुभरा हुसैन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैका या साहिब अल असली वज़्ज़मा अस्सलामु अलैका या खलीफत अर रहमान अस्सलामु अलैका या इमाम अल इंसी वल जान अस्सलामु अलैका या मज़हर अल ईमान अस्सलामु अलैका या शरीक अल कुरान السلام عليك يا امام زمان النعلا اجل الله فرجك وسهل الله مخرجك والسلام عليك ورحمه الله وبركاته اللهم صل على محمد وعلى محمد جزاك الله من حال آپ نے بہت اچھا نوحہ بھی پڑھا اور زیارت بھی حمزہ آپ دعائے سلامتی امام زمانہ پڑھائیں اور آپ کے ساتھ ایک چھوٹے سے ننے امام کے عزادار بھی پڑھیں گے جی آپ شروع کریں حمزہ بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ حال حجتن البنا سان سلات کا اللهم كل وليك الوجد ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وزكاة وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل فرجهم پروردگار ان بچوں کی کوششوں کو قبول فرما بارگاہ امام سید الشہداء اور
حضرت عباس اور کربلا کے سارے شہیدوں کے یہ جذبے اور ان بچوں کی معصومیت کے ساتھ پروردگار تو انہیں ان کی اس عبادت کو قبول فرما, ان کو اور ان کے والدین کو اجر عظیم عطا کر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجعل فرجہم.